Okay, right now I look like Jojantaram Mamantaram wala wo. Next question is a little controversial. He doesn't know he has kidney disease. So whatever I show is a choice. No marketing is bad marketing. Main sanyas le sakti hu, maine kar liya hai. Ye jeevan mein mereko jo jo karna tha, maine kar liya hai. Main char Louis Vuitton ke bag le lungi, 12 lakh, matlab what? My beef with Nykaa over. Meri marzi mereko khareedna hai. Just because I just studied doesn't mean I was not cool and happening. I love the whole look. Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another video. For today's video, we are doing a chit chat get ready with me. Bahut time se ye video nahi kiya, bahut time se I have not sat down in one place, chain se done my makeup and spoken to you all about my personal life things, which is something you all really enjoy watching. Last maine ye Eid ke time kiya tha, Ramzan Eid ke time pe, which is my annual tradition video, and we caught up and we had so much talking to do, and somehow life is so adventurous ke utni si der mein bahut kuch ho jata hai, and I have so much more to share with you all, and you all have a lot of questions for me. So kafi sare questions aaye Instagram pe. Jaise hi main Delhi se aayi thi, I had asked a question box and my full Instagram question box blew up asking me questions. So ye sare main answer karungi and I'm going to do my makeup, aur aaj maine saree pehni hai. Can you believe it? To sit down for a makeup video, I'm sitting in a nice beautiful cotton saree. Look at my pallu, it's so pretty, and I'm doing a Asakura reel, to iske liye I've gotten ready. Your girl is really trying to keep up with both short format and long format content. Agar aap log ne mujhe Instagram pe nahi follow kiya, please kar lena, because I'm really working. Like this year ka mere do resolution the, ek to meri health pe focus karna, which I have been doing, you all know that through my vlogs, and the second thing is to grow on Instagram. So please help your girl with her resolution and follow me on Instagram if you haven't already. Aaj tak maine aisa kabhi pucha nahi hai, but main puch rahi hu aap log se, please Instagram pe bhi follow kar lo, because I'm trying to be super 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 active and like really create trendy short format content thoda on time, because usually trends aate hain fir wo ja rahe hote, tabhi main bas wo train mein bhagti hui train mein chadh jati hu. But yeah, this time we will hop on a trend much faster. The song is literally just trending, so we're going to do like a South Indian soft girl smoky eye look. That's the vibe that I'm thinking of with this beautiful off white black sari. Aur mujhe kahin jana to nahi hai, I'm just going to sit down and chat and talk to you all while I do my smoky eye makeup. But I'm also going to be using all affordable products, so kyunki hum baat kar rahe honge shayad hi प्रोडक्ट्स के बारे में बात कर पाऊंगी, तो सारे प्रोडक्ट्स आप लोग के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्ड होंगे. आपको कुछ भी अच्छा लग रहा है मेरे फेस पे, यू वांट अ रिकमेंडेशन, चेक द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ओके, विद दैट वी कैन डाइव स्ट्रेट इनटू दिस. इफ दिस इज द फर्स्ट टाइम यू कम ऑन माय चैनल, देन टेक अ मोमेंट, हिट द सब्सक्राइब बटन, जॉइन द सारा स्क्वाड, आई एम श्योर यू लव इट हियर, एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट हिट द बेल आइकॉन राइट नेक्स्ट टू दिस. एवरी टाइम आई अपलोड अ वीडियो यू गेट नोटिफाइड, एंड विद दैट वी कैन डाइव स्ट्रेट इनटू दिस. आई ऑर्डर्ड अ मिरर ऑन Amazon टू सी माय ब्यूटीफुल फेस सो दैट आई कैन डू माय मेकअप नाइसली. देखो कितना बड़ा मिरर है, इट्स सो छोटू, इसमें मैं क्या एक आंख देख पाऊंगी एट अ टाइम, लिटरली ओनली वन आई, सो फनी. ओह, अ बिगर मिरर इज हियर, इट्स हियर गाइस. मैं पहले अपना आई मेकअप करने वाली हूँ, सो आई एम जस्ट गोइंग टू कंसील एंड प्रेप माय आईज बिफोर आई पुट एनीथिंग ऑन इट, बिकॉज मेरी पिगमेंटेड आईज है, आप देख सकते हो कि थोड़ा थोड़ा वेन्स और थोड़ा डार्कनेस दिखता है. तो जब भी आप आई शेडो लगा रहे हो, मेक श्योर दैट यू कंसील योर आईज अच्छे से. फर्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग मी व्हाट अकॉर्डिंग टू मी इज द ग्रीनेस्ट फ्लैग इन अ मैन. आई थिंक फॉर मी द ग्रीनेस्ट ग्रीन फ्लैग मतलब जो चीज आपको इमीडिएटली अट्रैक्ट करे इज इमोशनल अवेलेबिलिटी. आई थिंक दैट्स सो अट्रैक्टिव इन मेन, बिकॉज आई हैव सीन सो मेनी गाइज, इवन माई ब्रदर्स फॉर एग्जाम्पल, आई हैव सीन देम, यू नो, इवन व्हेन माई फ्रेंड्स एंड ऑल, व्हेन दे आर टॉकिंग टू अदर गर्ल्स और व्हेन दे आर टॉकिंग टू फ्रेंड्स, दे आर दिल शन ऑफ अ लॉट ऑफ टॉपिक्स, बींग लाइक नहीं ये बात नहीं करना, आई एम फीलिंग सैड बट आई डोंट वॉन्ट टॉक अबाउट इट, आई डोंट वॉन्ट डू दिस, आई डोंट लाइक, दे डोंट वॉन्ट शेयर देयर फीलिंग्स, दे डोंट वॉन्ट टू टॉक अबाउट देयर फीलिंग्स, दे डोंट हैव द बैंडविड्थ टू टॉक अबाउट हाउ दे आर फीलिंग. तो वो लोग अंदर ही अंदर इतने घुटते रहते हैं और खुद इतने प्रॉब्लमैटिक होते हैं और फिर वो फटता है एक साथ. तो आई रियली फाइंड इट अट्रैक्टिव व्हेन अ मैन कैन टॉक अबाउट हिज प्रॉब्लम्स एंड हिज इमोशंस इन जनरल वेरी फ्रीली एंड हैव अ कॉन्वर्सेशन अबाउट इट. इफ ही इज हैविंग अ बैड डे और इफ समथिंग इज गोइंग ऑन एट होम और समथिंग इज गोइंग ऑन एट वर्क, इफ यू कैन कम्युनिकेट विद मी, आई कैन एक्चुअली एटलीस्ट लिसन टू यू इफ नॉट हेल्प यू आउट, एंड दैट्स सो इंपॉर्टेंट इन अ रिलेशनशिप. सो आई थिंक दैट इज द ग्रीनेस्ट ग्रीन फ्लैग फॉर मी. आई एम गोइंग टू डू द मोस्ट सिंपल स्मोकी आई लुक. आई एम यूजिंग द रेनीज मिडनाइट कोल पेंसिल. दिस इज सच अ नाइस पिगमेंटेड काजल. यू विल सी व्हाट अ वन स्ट्रोक ऑफ एप्लीकेशन ऑफ दिस काजल पेंसिल लुक्स लाइक.
सिर्फ काजल लगाना मेक्स सच अ ह्यूज डिफरेंस टू योर आईज एंड लेट मी शो यू अप क्लोज कि ये कितना स्मूथ आपकी अंडर आईज पे ग्लाइड होता है. जस्ट वन स्ट्रोक विल गिव यू एन इंटेंसली रिच पिगमेंट. लुक एट दैट, सो प्रिटी. मुझे ना इन जनरल बहुत कम काजल सूट करते हैं बिकॉज आई हैव वेरी सेंसिटिव आईज एंड सिंस दिस वन हैज एनरिच्ड विद विटामिन ई इट सूट्स मी सो वेल. बिल्कुल भी आंखें जलती नहीं है. आई एम गोइंग टू बी डूइंग द सेम थिंग ऑन माई टॉप लिड जस्ट क्लोज टू माई आई लिड. लुक हाउ पिगमेंटेड दैट इज. एंड उससे पहले कि ये सेट हो जाए आई एम गोइंग टू स्मज द एजेस वेरी स्लाइटली ताकि मुझे सॉफ्ट कोल्ड पेंसिल लुक मिले. हाउ इजी इट इज टू वर्क विद दिस काजल पेंसिल. एक अच्छी काजल पेंसिल हो ना आपके पास यू कैन डू योर स्मोकी आई लुक वेरी नाइसली. लुक एट द डिफरेंस. खाली इतना सा लगा कि आप एक शॉर्ट कुर्ती पहनो झुमके डालो एंड दिस इज अ लुक इन इटसेल्फ. अगर आपको शार्प लाइन चाहिए ऑल्सो यू कैन यूज दिस. एकदम इंटेंसली रिच कलर पे ऑफ है इसका बट आई वॉन्ट टू स्मोक आउट द एजेस सो आई एम गोइंग टू मूव इट क्विकली सो दैट आई गेट दैट सॉफ्ट डिफ्यूज्ड आई लुक. स्मोकी आईज हमेशा पहले करनी चाहिए ताकि इफ यू वॉन्ट टू क्लीन आउट योर एजेस विद कंसीलर व्हेन यू डू योर बेस मेकअप यू कैन डू दैट. सो आई कैन गो एज मेसी एज आई वॉन्ट राइट नाउ एंड वर्क अराउंड इट. दिस काजल सुपर इजी टू वर्क विद. आई एम गोइंग टू शो यू ऑल हाउ इंटेंसली रिच द कलर पे ऑफ ऑफ दिस काजल इज. लुक हाउ ब्लैक दैट इज एंड इट कम्स विद अ छोटू सा शार्पनर लाइक दिस. सो इफ योर टिप बिकम्स ब्लंट यू कैन इजिली शार्पन द काजल पेंसिल एंड कैन गेट योर टिप बैक टू परफेक्शन. पर्सनली मुझे शार्पनेबल काजल्स ही पसंद है बिकॉज दे डोंट पोक योर आई लाइक दोज रिट्रैक्टेबल वंस. आई लाइक दीज, दे आर मच सॉफ्टर. ऑल्सो इसकी पैकेजिंग बहुत ज्यादा क्यूट. आई रियली लाइक दिस सिल्वर पैकेजिंग, वेरी स्टैंड आउट इश. सो इजी टू एड सो मच कैरेक्टर टू योर आईज यूजिंग द रेनीज मिड नाइट कोल्ड पेंसिल. इट्स स्मज प्रूफ, बज प्रूफ एंड वाटर प्रूफ एंड इट लास्ट अप टू 24 hours. इट्स समथिंग यू शुड रियली चेक आउट. आई एम गोइंग टू लीव द लिंक फॉर यू ऑल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. और मेरा डिस्काउंट कोड यूज करोगे तो यू विल ऑल्सो गेट एन एडिशनल डिस्काउंट ऑन द रेनीज ऑफिशियल वेबसाइट. सो डोंट फॉरगेट टू चेक इट आउट. एंड आई वुड ऑल्सो लाइक टू थैंक रेनी फॉर पार्टनरिंग विद मी फॉर डेज वीडियो. ओके, राइट नाउ आई लुक लाइक जोजंतरम ममंतरम वाला वो जो डाकू होता है ना वैसा. आई एम गोइंग टू पॉप ऑन सम लेंसेज टू जस्ट एड सम मोर कैरेक्टर टू माई आई लुक. आई थिंक जब भी मैं स्मोकी आई करती हूँ आई लव टू पुट लेंसेज. एड सम डायमेंशन टू योर आईज वरना बहुत ब्लैक ब्लैक लगता है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ लिटिल कॉन्ट्रोवर्शियल आई थिंक बिकॉज दैट पर्सन इज आस्किंग मी हाउ डू यू ऑलवेज स्टे ग्राउंडेड. लाइक आई फील लाइक आई एम ग्राउंडेड बिकॉज माई पेरेंट्स आर वेरी वेरी स्ट्रिक्ट विद दैट मैटर. माई फादर हैज ऑलवेज हैड वन थिंग इन हिज माइंड के तू आसमान छू ले बट पैर जमीन पे रखना एंड दे कीप ब्रिंगिंग मी टू अर्थ. इफ आई एवर फील लाइक यू नो आई एम डूइंग रियली वेल फॉर माई सेल्फ दे ब्रिंग मी डाउन टू अर्थ. सो दैट्स समथिंग दैट ऑलवेज कीप्स मी टू माई रूट्स. बट ऑल्सो ऑनलाइन सबको ऐसा लगता है कि मैं बहुत उड़ती हूँ बट आई थिंक वो ऐसा लगता है बिकॉज मेरी लाइफ स्टाइल अभी इतनी ज्यादा हाई फाई हो गई है कि आई फील लाइक वाइल यू आर स्ट्रगलिंग एवरीबडी सपोर्ट्स यू एंड द मिनट यू मेक इट देन पीपल कांट डाइजेस्ट दैट यू मेड इट. आई हैव ऑनेस्टली सीन दैट ऑनलाइन नॉट जस्ट विद मी. आई हैव सीन इट विद सो मेनी क्रिएटर्स. जब भी कोई स्ट्रगलिंग फेज में लाइक जब आई वाज स्ट्रगलिंग एंड आई वाज रियली मेकिंग एंड्स मीट विद माय कंटेंट इतना सपोर्टिव कम्युनिटी था. एंड अभी इवन द पीपल हु लव्ड मी इन द पास्ट समटाइम्स आई सी डीएम्स फ्रॉम पीपल हु फॉलोड मी फॉर इयर्स और वो लोग मुझे इतना प्यार भेज रहे हैं और आजकल के डीएम्स पे दे विल जस्ट रिप्लाई सेइंग नाउ यू ओनली बाय एक्सपेंसिव थिंग्स, नाउ यू ओनली डू दिस, नाउ यू ओनली डू दैट. आई हैव द रिसोर्स टू डू इट. व्हाई शुडंट आई पैम्पर माय सेल्फ. आई स्ट्रगल सो मच टू गेट हियर. मैं अपने आप को नहीं प्यार करूंगी, अपने आप पे नहीं खर्चा करूंगी तो किस पे करूंगी. एंड आई डू अ लॉट ऑफ चैरिटी एंड ऑल बट दैट ऑल आई डोंट शो ऑन कैमरा. ओनली द रमजान वाला मंथ वी मेक इट आउट लाउड एंड पब्लिक व्हाट चैरिटी वी डू बट राउंड द ईयर आई डू सो मच एंड मुझे वो सब शेयर नहीं करना. बट जो मैं अपने आप पे खर्चा कर रही हूँ इट्स ब्यूटी एंड फैशन तो मैं शेयर करती हूँ बिकॉज दैट्स लिटरली व्हाट माय चैनल इज अबाउट एंड इट्स अबाउट मी. माय चैनल इज लिटरली अबाउट मी, इज अबाउट माय लाइफस्टाइल. बट या थैंक यू, माय पेरेंट्स आर अ ह्यूज रीजन व्हाई आई कैन स्टे ग्राउंडेड इफ यू फील दैट वे बिकॉज दे आर वेरी वेरी पर्टिक्युलर अबाउट मी नॉट फीलिंग अनदर वे अबाउट माय सेल्फ एंड आई डोंट थिंक देयर इज एनी रीजन टू वॉच. ऐसे मैंने कुछ तीर मारे नहीं है लाइफ में. नेक्स्ट आई एम गोइंग टू मूव ऑन टू माय बेस एंड पुट फाउंडेशन सो आई कैन इवन आउट माय स्किन कॉम्प्लेक्शन. आई एम गोइंग टू स्प्रिट्स माय फेस रियल क्विक बिफोर आई पुट फाउंडेशन ऑन. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग अबाउट हाउ इज माय मॉम. सो ऑल दोस ऑफ यू हु डोंट नो, मेरी मॉम का अभी एंकल फ्रैक्चर हुआ था. एंकल नहीं एग्जैक्टली, उनका शिन बोन फ्रैक्चर हुआ था. हर फिब्यूला बोन हैज टू हेयरलाइन फ्रैक्चर्स. शी स्लिप्ड एंड फेल आउटसाइड द बाथरूम. ईशान पानी के साथ खेल रहा था एंड ही हैड पुट अ लॉट ऑफ वाटर आउटसाइड द बाथरूम. ऑफ कोर्स मम्मी डिडंट नो एंड शी रैन फॉर सम रीजन इन द पैसेज ऑफ द लिविंग रूम व्हिच इज सो स्ट्रेंज क्योंकि तुम भागोगे क्यों इतने से घर में. एंड शी स्लिप्ड एंड फेल एंड ऑल द प्रेशर केम ऑन हर एंकल एंड उनका बहुत बुरी तरीके से फ्रैक्चर हुआ है. प्लीज प्रे फॉर हर बिकॉज शी स्टिल नॉट फीलिंग बेटर कंप्लीटली. उनका एक महीने से कास्ट में था पैर एंड अभी कास्ट खोला है. लिटरली कल ही कास्ट खोला है एंड अभी भी उनको काफी पेन है. अभी भी डॉक्टर ने बोला है कि क्रिप बैंडेज लगा के रखो एंड
she cannot put full pressure on the leg. She only has to put pressure on her toes. So it's a little difficult period for her because she's, as a woman, is so hyperactive, just like me. उन्होंने आज तक कभी भी इतना bed rest लिया नहीं है. तो it's very strange to her and very bothersome also. उनको mentally ज़्यादा problem हो रही है more than physically. But yeah, it is what it is. And fractures take time to heal, especially at that age. Post-menopause osteoporosis की वजह से ज़्यादा ही time लगता है fractures को heal होने. So mummy is taking some time to heal. Another question also asked me, how is Fudge doing? Because classically मेरे घर में सभी लोग बीमार एक ही साथ पड़े थे. तो Fudge also, last vlog में आप लोग ने देखा होगा, Fudge got diagnosed with two things. एक तो उसको tick fever हुआ था. Tick fever is very common. It's like जो dengue humans में होता है वो ही tick fever dogs में होता है. तो a tick will carry the disease from one infected dog and give it to another healthy dog. तो वो Fudge को हुआ था. Now this is something that even if you're treating your dog for ticks और वो सब गोलियां आती है, वो I give my dog. Okay, my dog is treated for ticks and I take care of my dog a lot. If you all see my vlogs, तो उसको ऐसा कुछ normally ticks नहीं रहती है उसकी body में, but उसको वो एक आधा बार आ गई होगी tick उसकी body में और एक बार भी bite कर लिया, infection transmit हो गया, then they fall sick. तो tick fever का treatment is 2 months. Alhamdulillah, he's responding really well to the treatment. So far, so good on that. वो काफी अभी भूखा हो चुका है because those medicines make you very hungry and thirsty, which is not bad. He is eating like small small meals at multiple intervals. उसकी भूख पहले तो पूरी चली गई थी. The other diagnosis that Fudge had is chronic kidney disease. Now that diagnosis you also saw in the vlog, I didn't receive it very well. मतलब मेरा पूरा दिल ही टूट गया था वो जानने के बाद, क्योंकि I take so much care of my dog. It's insane. Like मैं अपने से ज्यादा मेरे डॉग का ध्यान रखती हूँ. जब मैंने अपना ध्यान नहीं रखा था, मैं मेरे डॉग का ध्यान रखा है. My face is looking very white for some reason, but it's just the lighting. Yeah, I've taken so much care of my dog and I did not expect him to fall sick due to kidney disease, but it was genetic. It's something जो स्मॉल डॉग्स में या शिज़ूज में दे आर प्रीडिस्पोज टू गेट किडनी डिजीज इन जनरल, एंड अनफॉर्चुनेटली Fudge हैज इट. तो वो अल्ट्रासाउंड पे उनको पता चला एंड अभी उसका कुछ क्योर नहीं है. वी कैन जस्ट टेक केयर ऑफ हिज लाइफस्टाइल, नॉट फीड हिम एनीथिंग और डू एनीथिंग जिससे उसकी किडनीज पे ज्यादा प्रेशर आए एंड यू नो इट कॉजेज मोर प्रॉब्लम्स टू हिम. सो वी आर बींग केयरफुल. अभी उसको जो भी खाना देते हैं वी मेक श्योर कि ऐसा कुछ भी नहीं है दैट पुट्स प्रेशर ऑन हिज किडनीज. वैसे भी ऐसा कुछ देते नहीं थे, बट यू नो कभी कभार इफ ही इट्स अ बिस्किट और समथिंग लाइक दैट हम लोग उसकी क्रेविंग्स में दे देते थे. अभी उसको कुछ भी ऐसा रैंडमली भी कुछ नहीं खिलाते हम लोग. उसका एकदम डाइट स्ट्रिक्ट कर दिया है क्योंकि मुझे पता है ही विल नॉट ईट ऑल दिस कमर्शियल रीनल फूड्स एंड ऑल. एंड समथिंग लाइक दिस यू कांट रियली कंट्रोल. इट विल प्रोग्रेस एज इट्स सपोज टू प्रोग्रेस. आई कैन ओनली प्रे के इंशाल्लाह आई हैव अ लॉट मोर इयर्स विद हिम एंड दैट हिज किडनी सपोर्ट हिम फॉर अ लॉन्गर टाइम. दैट इज माय ओनली प्रेयर एट दिस पॉइंट, बिकॉज अपार्ट फ्रॉम प्रेयर्स आई एम टेकिंग केयर ऑफ हिम, आई कांट डू एनीथिंग. बट ही इज फाइन. लाइक सिम्टोमेटिकली अगर अभी आप Fudge को मिलोगे, he doesn't know he has kidney disease, so he's fine, alhamdulillah. Dogs are such happy beings. Like I really feel for people who've never experienced what it's like to have a pet. It's almost like having a child who cannot speak for all his life. So from the beginning till the end, your dog will never be able to speak words to you and tell you how he's feeling, but you can see it in their eyes. Like मैं तो Fudge की आंखें देख के बोल दी थी कि वो बीमार है. Like I just knew that he's sick. But even though he's a very shant dog, you know, when he will come home, वो आपसे थोड़ा सा मिलेगा, घुलेगा मिलेगा वो. If he really likes you, he'll bring his toy and give you. That's a sign that he likes you. He'll play with you once or twice and that's it. Then he gets tired. So he's a very shy and small dog and he's a family dog. Like हम लोग ने उसको हमेशा लोगों के अराउंड रखा है. आज तक Fudge कभी भी अकेला नहीं रहा है. We have full-time house help in both our houses, so they always stay with Fudge. If we go for a movie or a holiday, Fudge is always with people. In fact, even Larissa or like you know when my friends were your Ifra, Tamanna and all, they used to come and stay with Fudge. अगर हम लोग छुट्टियों पे जाते थे तो वी यूज टू मेक श्योर Fudge इज नेवर अलोन ऑल दीज इयर्स. तो सोशली ऑल्सो ही इज जस्ट अ फैमिली डॉग. उसको ज्यादा उसके नाटक नहीं है. यू नो आई हैव नेवर बीन एबल टू लाइक व्हेन आई गॉट Fudge तभी आई वाज जस्ट अ कॉलेज स्टूडेंट. वी यूज टू नॉट पैम्पर हिम विद एक्सपेंसिव ट्रीट्स हो गया, या लोगों को लगता है कुत्ते बहुत महंगे होते हैं. ऐसा कुछ नहीं है. जितना आप उन पे खर्चा करोगे उतना वो रिसीव करेंगे. उनको थोड़े समझ रहा है आप उन पे महंगा टॉयज या कुछ ला रहे हो. ऐसा कुछ नहीं. लाइक Fudge तो फॉर द फर्स्ट 3 years हैड ओनली 1 soft टॉय एंड 2-3 दोज क्रंचीज, बस उतना ही. एंड ही लव्स दोज मिनीसो का सॉफ्ट टॉयज, तो अब वी ओनली बाय दैट फॉर हिम. सो ही इज सच अ सिंपल डॉग हु लव्स हिज फैमिली. दैट्स इट. लाइक डॉग्स आर सो सिंपल एंड सो लविंग. इट्स इनसेन लाइक फॉर मी टू इवन थिंक ऑफ माय लाइफ विदाउट Fudge. सो व्हेनेवर आई थिंक ऑफ दैट और द फैक्ट दैट ही इज सिक, आई जस्ट स्टार्ट क्राइंग. तो मैं सोचती नहीं हूं. हैव यू सेटल्ड फुल्ली इन योर न्यू होम और इज सम वर्क स्टिल पेंडिंग? एंड अनदर क्वेश्चन इज आस्किंग मी, डू यू लाइक वर्किंग फ्रॉम योर होम? सो टू आंसर बोथ ऑफ देम, आई हैव अल्हम्दुलिल्लाह सेटल्ड इन. अभी ऑलमोस्ट 3 महीना होने
में आया है. ओके सो आई मूव्ड इन ऑन द 3rd of May एंड तभी बहुत काम चल रहा था घर पे. आप लोग ने मूविंग एपिसोड्स देखे थे. सो द फर्स्ट मंथ वाज सुपर रॉकी बट अभी 3rd June to 3rd July अल्हम्दुलिल्लाह थिंग्स आर मच मोर सेटल्ड. आई फाइंड लाइक माय कंफर्ट जोन बना रही हूँ घर में. आई एम एक्सपेरिमेंटिंग विद बैकग्राउंड. लास्ट वीडियो में आई शॉट अगेंस्ट द आर्चेस और उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स रखे थे. सो यू ऑल वर कंफ्यूज एंड यू ऑल फाउंड इट अ लिटिल क्लमजी बट वी आर जस्ट वर्किंग अराउंड थिंग्स. वो आर्चेस में भी आई थिंक आई कैन मूव अराउंड एलिमेंट्स एंड मेक इट वर्क. आई एम टुडे शूटिंग अगेंस्ट इन द सेम स्टूडियो रूम बट ये मेन डोर है स्टूडियो रूम का एंड दीज आर माई वार्डरोब्स. तो ये एंगल लिया है आज हम लोग ने शूट करने. सो वी आर एक्सपेरिमेंटिंग विद बैकड्रॉप्स व्हिच आई एम रियली रियली एंजॉयिंग बिकॉज मैंने पूरा घर ही ऐसा एस्थेटिक में बनाया है ताकि मैं पूरे घर में अच्छे से शूट कर सकूं. सो आई एम गोना शूट इन माई बेडरूम, आई एम गोना शूट इन द लिविंग रूम, आई एम गोना शूट इन द बाथरूम, आई एम गोना शूट इन ऑल द रूम्स ऑफ माई हाउस एंड जस्ट दोस पॉसिबिलिटीज एक्साइट मी अ लॉट. सो आई एम हैप्पी एंड एंजॉयिंग वर्क फॉर श्योर. इसलिए तो मैं ब्यूटी कॉन्टेंट भी पूरा वापस ला पा रही हूँ बिकॉज मजा आ रहा है ब्यूटी कॉन्टेंट बनाने इतने बैकड्रॉप्स में. पहले बीच में स्टूडियोज रेंट करना पड़ रहा था, कैफे से लिटरली नॉन स्टॉप कोलैबोरेशन चल रहे थे टू बी एबल टू गेट बैकड्रॉप्स टू शूट और वो कुछ घंटे मिलते थे एंड उसमें भी वेटर लोग इतना आवाज करते थे पीछे के लॉन्ग फॉर्मेट बना नहीं पाती थी मैं शांति से. अभी ये घर इज लाइक ऑन द 31st floor, इतना आवाज नहीं आता है इधर. ट्रैफिक का तो आवाज आता ही नहीं है. ओनली माई नेबर नेक्स्ट डोर नेबर मेकिंग देयर हाउस ऑल्सो, सो वो कभी कभार आवाज आता है. दैट्स इट, दैट्स लाइक माई ओनली कंसर्न एरिया सो फार. ऑफकोर्स वेन यू स्टे इन योर हाउस बहुत सारे मेंटेनेंस आते रहते हैं बट ये चीज तो मैंने रेंट पे रहते रहते ही सीख ली थी कि मेंटेनेंस इज एंडलेस. घर का काम कभी खत्म नहीं होता है. लाइक कुछ ना कुछ होगा, डोर का लॉक टूट जाएगा, एक्वागार्ड खराब हो जाएगा. इवन दो चीजें नई हैं, चीजें खराब और नुकसान होते ही रहता है. लाइक मेरा डोर पटक के पेंट निकल गया दीवार का, तो ये सब चीजें होता है. दैट्स समथिंग दैट्स वेरी नॉर्मल. यू हैव टू एक्सेप्ट इट कि जब घर बनाओगे इट्स नॉट अ वन टाइम थिंग. यू हैव टू कीप दीज हैंडी कॉन्टैक्ट्स एंड जस्ट कीप देम कमिंग नॉन स्टॉप एंड यू नो डूइंग एंड टचिंग अप योर हाउस एज यू लिव इन इट. इसी क्वेश्चन से somebody asked me about maintenance of the house in general, ke what are you doing to maintain your very white, very aesthetic house. So I'm behind Satyam all the time to keep the house very clean. Mere paas full-time house help hai. So he does a very good job, alhamdulillah, in cleaning in general. I've told him like hafte mein ek baar sari windows, hafte mein ek baar intense cleaning of the bathroom. Hafte mein ek baar he takes one part of the house and intensely cleans it. Apart from that, dusting, jhadu, pocha, pura time hote rehta hai ghar mein. I am also very careful ke kuch gire, main immediately poch do. Plus I've done that Vetro Power on all my soft furnishings. So agar kuch coffee, pani, दाग धब्बे लग जाते हैं कोई भी सॉफ्ट फर्निशिंग पे तो वो इजिली क्लीन हो जाता है. तो दिस इज व्हाट आई एम डूइंग फॉर द मेंटेनेंस ऑफ द हाउस. ऑफ कोर्स थिंग्स विद टाइम विल गेट स्पॉइल्ड एंड ओल्ड एंड दैट आई एम ओके विद फॉर द हाउस टू लुक लाइक अ हाउस एंड जो इंसान रहते हैं ये घर में मुझे ऐसा चाहिए कि घर ऐसा दिखे. माय ओनली कंसर्न आई थिंक विद द हाउस वाज द पीरियड जब ये घर में इतने सारे वर्कर्स थे क्योंकि मैं बेजार गई थी वो वर्कर्स की साइड से. आई जस्ट वांटेड द हाउस टू बिकम अ होम एंड फॉर मी टू लिव इन इट एंड फॉर माय टीम टू वर्क फ्रॉम इट. दैट वाज माय ओनली ख्वाहिश. सो आई जस्ट वांटेड देम आउट. That was my only thing. And the thing was that वो लोग निकलते निकलते भी इतना damage कर रहे थे तो मैं उससे और frustrate हो रही थी. But I think now I got things under control and I've mastered the art of doing this. One person has asked me, you are quite famous on Reddit. What are your thoughts on it? Some wise man once told me that no marketing is bad marketing. And I take it like that. You know, the more people know you, the more people will talk shit about you. दुनिया की यही रीत है, यही करेंगे लोग. क्योंकि I have also learned that when people find you new and when you're struggling and you're having less resources and making the most of it, everybody loves you. Because mera channel mein starting mein, even if I had 100k people, all 100k would comment only nice things and I would never get hate for a very long time on my channel. And I was not used to it initially, you know, because mujhe sabhi log achhe comment karte the mere channel. And then slowly and steadily when my channel became viral aur bahut sare subscribers judne lage fatafat and who did not know my journey, who didn't know me at all, ek aadha video dekhke aa gaye mere channel pe, fir udhar से बहुत हेट आने लगा. सो आई वाज लाइक यू डोंट इवन नो मी. आप लोग ने मेरे कितने वीडियोस देखे हो, गिनती के एक दो वीडियोस देख के यू ऑलरेडी लाइक अरे ये तो सिर्फ महंगी चीजें यूज करती है, सिर्फ महंगा ये करती है, महंगा वो करती है. तुमने मेरी जर्नी देखी ही नहीं है. सो वन थिंग आई हैव अंडरस्टूड इज व्हेन यू आर स्ट्रगलिंग एवरीवन लव्स यू बट व्हेन यू मेड इट दे कांट ऑल डाइजेस्ट इट. सो द हेट इज गोइंग टू कम एंड ऑल द पीपल ऑन रेडिट आई फील लाइक दे डोंट हैव बेटर थिंग्स टू डू इन लाइफ. दैट्स व्हाई दे आर टॉकिंग अबाउट ऑल द अदर पीपल ऑन द इंटरनेट. सो आई एम नॉट समबडी हु माइंड्स इट. यू कैन डू यू, व्हाटएवर गेट्स यू बिजनेस. Do you enjoy yourself? Have a good time. Those are all speculations. It's gossip. That name of the page is only called gossip, and it is gossip because they don't know me, right? They are just making assumptions about me through my content. Or main kitna bhi apni zindagi bahar dal lu, at the end of the day, you still don't know it all because pure hafte ka sirf 45
45 मिनट्स है आपके पास देखने के लिए। हफ्ते में इतनी सारी चीजें होती है, मैं इतने सारे लोगों से मिलती हूँ, मैं इतनी सारी चीजें करती हूँ, सो मेनी थिंग्स आई कैन कीप हिडन फ्रॉम योर लाइफ। बॉट अ फ्रिकिंग हाउस एंड आई केप्ट इट हिडन ऑनलाइन फॉर 6 months एंड नोबडी न्यू। आई हैव डन सो मेनी थिंग्स एंड पीपल हैव नॉट नोन, सो इट्स वेरी वेरी पॉसिबल फॉर मी टू कीप अ लॉट ऑफ माई लाइफ हिडन ऑन द इंटरनेट। सो वट एवर आई शो इज अ चॉइस एंड वट एवर पीपल अज्यूम इज ऑल्सो अ चॉइस, सो इट्स ओके। नो मार्केटिंग इज बैड मार्केटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन इज माई beef with Nykaa over since I'm endorsing the brand and is it because I launched with PAC Cosmetics? So my beef with Nykaa is a very long story जो पहले आप लोग ने videos में देखा होगा, बहुत जमानों पहले मैंने वो video बनाया था and that was with the Nykaa TV team and I was a very young creator and I did not like how I was treated and what was going on. Has my beef with Nykaa ended? Very much so. Has the PAC X Sara collaboration facilitated that? Not really, because वो collaboration होने से पहले से I have been in touch with the Nykaa team since last year only, where they did speak to me on a couple of occasions ke, you know, we'll send you this PR kit, we'll do this, let's do this together, let's do that. But main kaafi doubt mein thi ke, should I go back to it? Do I really need it? Like, alhamdulillah, mere paas kaam hai. I'm making good ends meet. I don't need the extra work and I don't need to, you know, have to justify to the internet pura ke maine kyun abhi unke saath rishta wapas bana liya and stuff like that. So I kept it quiet only. I did have a relationship jo ban chuka tha Nykaa ke saath wapas and we had a WhatsApp group and everything, but I was not entertaining any collaborative ideas with them. I was keeping it very hush hush ke theek hai, like I have a good cordial relationship, I know the team now and the team is much much better. They themselves told me ke if you're comfortable only then do something with us, because our team is all changed and we are all much more organized. This is what we do, this is how we, you know, execute a collaboration, this is what we plan to do with you. To bahut sare aise conversations hue the before the PAC Sara thing even went live, but what allowed me to make that plunge with Nykaa was the PAC Sara collaboration, because the first place where it sold out was Nykaa. And I was like, bro, I don't promote the app, but everybody went and bought my collaboration and sold it out in 24 hours on the Nykaa app. So I'm like, why am I not working with them? You know, their team has changed. I'm talking to them. People don't know I'm talking to them, but I'm talking to them. And it's like, main khali fokad apna dhanda kharab kar rahi hu, and I can make a lot more money by, you know, just working with another brand, picking up another collaboration. And honestly, I had bought the house also, so I genuinely need the money. I have no shame in admitting that I have a home loan and I need to pay my bills. I'm an independent woman, I pay my own bills, I need to work to pay my bills. So I was like, okay, fine, I think now is a good time. My PAC X Sara collaboration is going to get restocked on Nykaa. Nykaa wants to work with me, I don't mind working with them anymore. People are very much shopping on Nykaa of my own collaboration. Meri khud ki audience udhar se khareed rahi hai, and a few extra collaborations would do really good for me, because financially I need it too. So all of those factors, like मैंने कितने सारे factors consider किए थे, and I was like, let's do it. You know what? I will go ahead and do a video with them. So the first video I had done for them was a sale video, and I go for their events couple of times. और फिर now I've started going for couple of their events, and I'm really happy. Like the team is very sweet and very friendly, I would say. और उनके ज़्यादा नाटक भी नहीं होते मालूम है collaboration के time पे. Like they one thing I've understood in the beauty industry is कि जो आपको easily video दिखता है, वो इतना easily produce नहीं होता है. उसके पीछे बहुत कुछ जाता है. There's scripting, there's approvals, there's so much that happens. So I really appreciate brands who can make the process easier for creators and give you that creative mindset. And Nykaa is definitely one of those brands. They give you the brief, they give you the products, and they are like, "Theek hai, you do you, come up with a concept and you tell us." So they give you that creative freedom, which I really appreciate. So that's how I probably like ended my beef with them. But wo beef last year hi khatam ho chuki thi. But yeah, one of you just got kicked out from a rented flat in Goregaon. How did you cope with this? Firstly, my heart goes out to you. It's not easy to become homeless in a city like Bombay. It's very very tough to have that feeling of homelessness. I also did not cope with it very well. Alhamdulillah, mere paas mummy papa the jinka ghar hai, to wo hamesha ek feeling hai ki mere sar ke upar ki chhat is not gone completely. I can pack my boria bistar and go to my mama papa anytime and they'll take care of me and they'll be there for me, which is where I really learned the value of owning your own house also, kyunki mere maa baap mujhe wo de sakte kyunki unhone ek zamane mein home loan leke wo headache pala tha. Agar unhone wo nahi pala होता तो आज मेरे पास भी शायद वो रूफ नहीं होता, और मुझे भी उनके जैसा, मतलब उन लोग भी धक्के खा रहे होते और मैं भी धक्के खा रही होती रेंटल के घर के. तो आई फील लाइक बाइंग अ हाउस इन बॉम्बे इज द फाइनल एंड रिजल्ट ऑफ एवरीबॉडी ओनली फॉर दिस रीजन, बिकॉज रेंट के तो इतने नाटक होते हैं बॉम्बे में. इट्स नॉट इजी. माई हार्ट गोज आउट टू यू. आई रियली होप यू फाइंड अ गुड होम वेरी सून, एंड आई होप यू हैव गुड फ्रेंड्स और फैमिली और समबडी दैट यू कैन क्रैश विद. समबडी आस्क्ड मी हाउ इज लाइफ लेटली, लव यू. अल्हम्दुलिल्लाह, लाइफ हैज बीन रियली गुड. आई हैव बीन वेरी कंटेंट ever since
सिंस दिस ईयर हैज स्टार्टेड ओनली. आई थिंक आप लोग ने ये साल शुरू होने के बाद ही मेरा एक कुछ अलग ही एनर्जी देखा होगा, क्योंकि आई फील आई एम नॉट इन अ रैट रेस. लाइक आई नेवर फील लाइक आई एम इन अ रैट रेस कि सब लोग ये कर रहे तो मुझे भी ये करना है, लाइक सब लोग ये कर रहे तो मुझे भी ये करना है. आई लव टू एक्सपेरिमेंट एंड आई कीप टेलिंग माय टीम आल्सो कि मुझे बोर मत करो यार, मुझे कुछ नया करते रहने दो. सो आई कीप हैविंग फन विद माय कंटेंट, मुझे बोर नहीं होना खुद के वीडियोस देख के. सो दैट्स व्हाई आई कीप डूइंग न्यू थिंग्स, लाइक आई विल हॉप ऑन ट्रेंड्स एंड आई विल डू अ ट्रांजिशन रील कि मुझे देखना है मजा आ रही है, यू नो पीपल विल एंजॉय, आई विल आल्सो एंजॉय डूइंग इट. सो आई एम वेरी फन एंड एंथू लाइक दैट. बट इन जनरल इन लाइफ एंड करियर वाइज आई आल्सो फील वेरी ज़ेन. आई एम इन अ गुड प्लेस. आई डोंट नीड टू कीप रनिंग टू रीच नोवेयर, बिकॉज वन थिंग आई हैव रियलाइज्ड आफ्टर शॉर्ट फॉर्मेट कंटेंट केम इज टिकटॉक वालों को इंस्टाग्राम पे फेमस होना, इंस्टाग्राम वालों को यूट्यूब पे फेमस होना, यूट्यूब वालों को इंस्टाग्राम पे फेमस होना, इंस्टाग्राम पे जो बहुत फेमस हो गए उनको बॉलीवुड में जाना है, बॉलीवुड से उनको नेटफ्लिक्स पे जाना है. सब लोग कई नई जगह पहुंचने की दौड़ में है एंड इन ऑल ऑफ दिस आई एम लाइक मैं कहां जाऊं, मुझे कहीं नहीं जाना है. आई एम सो हैप्पी. लाइक इफ समबडी टुमारो सेज दैट यू आर गेटिंग अ बॉलीवुड अपॉर्चुनिटी और यू आर गेटिंग दिस अपॉर्चुनिटी और दैट अपॉर्चुनिटी, इवन इफ आई टेक इट कंसिडर इट जस्ट बिकॉज आई वॉन्ट टू हैव फन, आई विल डू इट. बट आई विल नॉट गो इन टू द रैट रेस ऑफ नाउ ट्राइंग टू स्केल इन बॉलीवुड, बिकॉज दैट्स एन एंडलेस रैट रेस. सो मेनी बॉलीवुड स्टार्स हैव स्टार्टेड देयर यूट्यूब चैनल्स एंड सो मेनी टीवी पीपल हैव स्टार्टेड देयर यूट्यूब चैनल्स. तो सब लोग कोई नया चीज करते ही रहते. देयर इज नो एंड रिजल्ट, देयर इज नो एंड कि आपने ये कर लिया तो आप सक्सेसफुल हो. यू जस्ट हैव टू बी हैप्पी वेयर यू आर एंड बी कंटेंट एंड एंजॉय योरसेल्फ. सो आई हैव बीन लाइक रियली लाइक वेरी मच आफ्टर द पैकेज सारा लॉन्च हैपेंड, तो मैं तो ऐसी मतलब संन्यास भी लेने रेडी थी, क्योंकि पैकेज सारा में बहुत एफर्ट गया था लास्ट ईयर इन फॉर्म्यूलेटिंग द प्रोडक्ट्स एंड यू नो जस्ट विद द पैक टीम बैक एंड फोर्थ करके वो परफेक्ट प्रोडक्ट्स बनाने के लिए. इट वॉज अ प्रोसेस, बट वंस वी हैड इट एंड वंस इट लॉन्च्ड एंड यू ऑल एंजॉयड इट एंड द पैक टीम वॉज सो हैप्पी विद द कोलैबोरेशन एंड एज अ क्रिएटर, इफ माय ब्रांड एंड माय ऑडियंस बोथ आर हैप्पी, आई फील लाइक अ जॉब इज वेल डन. सो आई वॉज सो कंटेंट आफ्टर द पैकेज सारा कोलैबोरेशन. आई लाइक मैं संन्यास ले सकती हूँ, मैंने कर लिया ये जीवन में, मेरे को जो जो करना था मैंने कर लिया है. लाइक आई हैड दैट फीलिंग एंड इट वॉज अ वेरी नाइस फीलिंग टू हैव एंड जस्ट इन जनरल दिस इज बिन माई एनर्जी दिस ईयर. मतलब शांत अपनी लेन में रहो, अपना काम करो, मजे करो, घर बनाओ, घर में रहो, डू योर थिंग. ओके, अ क्वेश्चन दैट आई एम फाइनली गोइंग टू आंसर एंड आई गॉट सो मेनी क्वेश्चंस अबाउट दिस व्हिच इज सो स्ट्रेंज टू मी, क्योंकि किसी और की शादी में मुझे क्यों नहीं बुलाया, इज सच अ रॉन्ग थिंग टू आस्क समबडी एंड ऑल्सो द अदर पर्सन हू इज गेटिंग मैरिड. सो रिसेंटली मृदुल गॉट मैरिड, व्हिच आई एम सो हैप्पी फॉर हर एंड आदित्य. आई हैव सीन देम फॉर सो मेनी इयर्स एट सो मेनी इवेंट्स, आई हैव बीन टू देयर हाउस एंड इवन लुकिंग एट हर वेडिंग आई विश वेल फॉर हर. दे आर अ वेरी हैप्पी कपल एंड टू सी अ हैप्पी कपल गेट मैरिड इज अ हैप्पी फीलिंग इन जनरल. सो आई विश टू आई डिडंट हैव टू गो पब्लिकली इन जनरल. आप लोगों ने मुझे कितने लोगों के लिए पब्लिक स्टोरी डालते हुए देखा होगा. आई डोंट इवन पोस्ट फॉर माई ओन पीपल वेन दे हैव देयर बर्थडेज एंड ऑल, क्योंकि आई डोंट थिंक देर इज अ नीड फॉर मी टू पुट एन इंस्टाग्राम स्टोरी एंड विश समबडी. मैं सभी लोगों को व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम डीएम पे विश करती ही हूँ, उनका बर्थडे हो, उन्होंने कुछ भी नया किया हो, उन्होंने गाड़ी ली हो, घर लिया हो, कुछ भी किसी ने भी अकॉम्प्लिश किया हो, दे डेफिनेटली गेट माई मैसेज. आई एम नॉट मच ऑफ अ गिफ्ट गिवर ऑन ओकेजन्स. आई डोंट इवन रिमेंबर टू गिफ्ट पीपल ऑन देयर बर्थडेज अनलेस इट्स रियली टाइट फैमिली लाइक मम्मी पापा, एंड अगर उसमें भी आपने देखा है तो मैं मम्मी पापा को भी गिफ्ट में ट्रिप्स गिफ्ट करती हूँ. मुझे ऐसे ऑब्जेक्ट्स गिफ्ट करने इतना मजा नहीं आता है. आई एम दैट्स माई लव लैंग्वेज, बट आई विल ऑलवेज मैसेज पीपल एंड यू नो कॉन्ग्रेचुलेट देम, मेक देम लाइक. व्हेन मृदुल गॉट हर हाउस ऑल्सो आई मैसेज्ड हर, व्हेन शी गॉट मैरिड ऑल्सो आई मैसेज्ड हर. आई विश रियली वेल फॉर हर. फॉर यू ऑल टू कॉमेंट एंड कॉन्स्टेंटली आस्क वाई यू आर नॉट इन्वाइटेड टू हर वेडिंग इज जस्ट सावरिंग द होल थिंग. लाइक वाई क्रिएट प्रॉब्लम्स वेर देर आर नो प्रॉब्लम्स. लाइक शी इन्वाइटेड हु शी वॉन्ट टू इन्वाइट एंड दैट्स ग्रेट. लाइक शी हैड अ ग्रेट ब्यूटिफुल वेडिंग, शी इज मैरिड द लव ऑफ हर लाइफ, शी इज हैप्पी, आई एम हैप्पी फॉर हर. आई डिड नॉट नीड टू बी एट दैट सेरेमनी टू बी हैप्पी फॉर हर. आई डिड नॉट नीड टू गेट हर अ गिफ्ट टू बी हैप्पी फॉर हर. आई डिड नॉट नीड टू पोस्ट ऑन सोशल मीडिया टू बी हैप्पी फॉर हर. आई थिंक आप लोग अच्छी चीजों को खराब कर देते हो. जो चीज में प्रॉब्लम नहीं है वहां प्रॉब्लम लाने की कोशिश करते हो. लाइक टुमारो इफ आई माइट गेट मैरिड, आई माइट नॉट कॉल एनीबॉडी फ्रॉम द इंडस्ट्री एंड जस्ट गेट मैरिड विद द क्लोजेस्ट ऑफ माई फ्रेंड्स एंड दैट्स गोना बी ओके, राइट? मुझे जिनको बुलाना है इट्स माई चॉइस एंड दैट विल नॉट मीन कि वो इंसान के साथ मेरी दोस्ती नहीं है या वो इंसान मेरे बारे में अच्छा नहीं सोच रहा. दिस इज अ वेरी रॉन्ग थिंग टू डू कि आप लोग गॉसिप क्रिएट करने की कोशिश करो. और हद होती है कि ये अभी तक मुझे आ रहा है, उसकी शादी को भी 2-3 महीने हो गए, हनीमून से भी आ गई है. ओके, हिडन एक्सपेंसेस इन बिल्डिंग अ होम दैट नोबडी टेल्स यू अबाउट. ओ माय गॉड गर्ल, एवरीथिंग इज अ हिडन एक्सपेंस. लाइक आप कितना भी सोच लो कि आई हैव डन माय सेविंग्स, उससे ज्यादा ही होगा, उससे दुगना ही होगा. जो भी बजट आपको कोई भी दे रहा है उससे ज्यादा ही होगा. सो प्लीज बेयर इन माइंड कि इफ यू फील यू आर रेडी, यू आर स्टिल नॉट रेडी. इन
मेकिंग अ हाउस, घर बनाने में लोगों के मतलब दादी बोला करते थे कि शादी करके देखो और घर बना के देखो, ये दो चीजों में इतना खर्चा लग जाता है ना कि पता भी नहीं चलेगा आपको। शादी तो नहीं की है बट घर बनाया है एंड उससे उतने एक्सपीरियंस है, आई कैन टेल यू दैट यस इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट एंड क्वाइट अ त्रास एंड वेरी एक्सपेंसिव एन अफेयर। तो अगर सेम चीज अप्लाई होता है तो शादी की तो सेविंग अभी से शुरू करनी पड़ेगी, तो 6-7 साल बाद आई कैन होपफुली हैव अ वेडिंग इवन ऑफ नाउ इट इज। तो गॉश सबरीना व्हेन शी गॉट मैरिड, आई रिमेंबर डेकोरेशन एंड ऑल वाज सो चीप। लेटली वन ऑफ माय फ्रेंड्स गॉट मैरिड एंड शी वाज टेलिंग मी डेकोरेशन इज लाइक 12 लाख्स एंड आई एम लाइक ब्रो व्हाट, 4 लुई विटॉन के बैग ले लूंगी, 12 लाख मतलब व्हाट, थिंग्स आर सो एक्सपेंसिव, इट्स नॉट फनी हाउ एक्सपेंसिव एवरीथिंग हैज गॉटन स्पेशली पोस्ट कोविड। वन ऑफ माय क्रिएटिव फ्रेंड्स ओनली वाज टेलिंग मी कि ऐसा लग रहा है आफ्टर कोविड ये स्कैम्स का धंधा ज्यादा ही बढ़ गया एंड बिकॉज उसने घर का पूरा देखा था मेरे वीडियोस एंड ऑल। शी वाज टेलिंग मी कि यू नो आई हैव अ फ्रेंड हु डज लाइक वेडिंग्स एंड ही वाज टेलिंग मी कि वेडिंग्स में भी कितने स्कैम्स होते हैं, सो बी केयरफुल इज ऑल आई कैन से। डिड आई हैव एन इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस फॉर अ स्कूटी रेंटल इन कोसमुई, नो माय इंडियन लाइसेंस वर्क्स। मेरे पास इंटरनेशनल लाइसेंस है बट आई थिंक अभी एक्सपायर हो गया, 1 साल का था, मैंने स्पेन के टाइम पे निकाला था, अब एक्सपायर हो गया होगा, बट कोसमुई के लिए यू डोंट नीड इट। ओके आई एम फाइनली गोना शेयर व्हाट माय टोटल कॉस्ट फॉर द इंटीरियर्स ऑफ माय होम वाज। आज मैं काफी चैटी मूड में हूं, जो जो क्वेश्चंस मैंने इतने टाइम से नहीं आंसर किया आई एम गोना आंसर देम। सो आई वाज गिवन अ कोट ऑफ 20 लाख एंड आई थिंक आई स्पेंट मोर देन 40 इजीली आराम से। दिस इंक्लूड्स एवरीथिंग, ओके इलेक्ट्रॉनिक्स मैंने इतने नहीं खरीदे बट डेकोर से लेके झूमर सारी लाइट सारे इलेक्ट्रॉनिक्स में आई डिड टेक एक्वागार्ड एंड बाकी मेरे पास माइक्रोवेव वगैरह तो सेम ही रखा था, मैंने टीवी वगैरह भी सेम रखा है, ऑल द रॉ मटेरियल्स, द रिपेयर वर्क, द कॉन्ट्रैक्टर स्कैम, एवरीथिंग नॉर्थ ऑफ 40, एनीथिंग बिटवीन 40-50 आई थिंक आई हैव स्पेंट फॉर अ 2 BHK 865 स्क्वायर फीट इन मुंबई। ट्रूथ बी टोल्ड मेरे माँ बाप ने 8 साल पहले 30 लाख्स खर्चा किए थे, तो अगर आप वैसा देखने जाओगे तो इतना बुरा नहीं है कि डिस्पाइट लूजिंग मनी आई डिड नॉट एंड अप स्पेंडिंग दैट मच। बट माई पेरेंट्स हैड बॉट एवरीथिंग न्यू, लाइक दे हैड बॉट न्यू ACs, न्यू ऑल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड दे हैड ऑल्सो चेंज द फ्लोरिंग का टाइल। मैंने अपना फ्लोरिंग का टाइल नहीं चेंज करवाया है, मैंने सिर्फ एक रूम में वुडन फ्लोरिंग एक्स्ट्रा डाली है, तो मुझे इतना नहीं लगना चाहिए था बट आई थिंक चीजें अभी इतनी ज्यादा महंगी हो गई है। लाइक अगर मेरे पेरेंट्स के टाइम पे कोई चीज 300 रुपया पर स्क्वायर फीट था तो मेरे टाइम पे 550 रुपया पर स्क्वायर फीट का भाव चल रहा था। प्लस आई डोंट इवन नो कि मेरे कॉन्ट्रैक्टर के स्कैम के बाद मुझे और कितना स्क्वायर फुट का रेट पड़ गया। सो या इट बिकेम ऑलमोस्ट क्लोज टू दैट मच। माई हाउस इज तो वेरी एक्सपेंसिव गाइज, आई लिव इन अ वेरी प्राइम लोकेशन, सो दैट आई विल नॉट बी एबल टू शेयर विथ यू ऑल। ऑल्सो मेरा घर का लोन नहीं भरा गया है, तो अभी भी घर आधा तो बैंक के पास ही है। जिस दिन इंशाल्लाह मैं लोन भर दूंगी ना फिर आई विल टेल यू हाउ मच माई हाउस कॉस्टेड मी। व्हेन एम आई ट्रैवलिंग टू नेपाल, नेपाली सब्सक्राइबर, आई हैव सो मेनी प्लान्स टू ट्रैवल डिफरेंट प्लेसेस दिस ईयर। आई वाज जस्ट टेलिंग माई फ्रेंड कि आई वॉन्ट टू ट्रैवल लाइक थोड़ा यू नो विद इन प्लेसेज दैट हैव वीजा ऑन अराइवल, क्योंकि वीजा के प्रोसेस में मुझे इतना कंटाला होता है। इवन दो आई हैव ये एक पूरे साल का शेंगेन वीजा, मुझे वापस यूरोप जाने का मन ही नहीं हो रहा है। आई फील लाइक आई हैव मैक्स्ड आउट ऑन यूरोप फॉर द नेक्स्ट ईयर, सो आई माइट नॉट रीयूज माई शेंगेन वीजा एट ऑल दिस ईयर एंड विल डू मोर कंट्रीज विच नीड वीजा ऑन अराइवल और कैन जस्ट गो ऑन एन इंडियन पासपोर्ट विदाउट वीजा। सो यार यू विल सी अ लॉट ऑफ ट्रैवल विच इज मच मोर अफोर्डेबल देन यूरोप। ओके सम ऑफ यू वॉन्ट डिटेल्स अबाउट माई न्यू परचेजेस लाइक माई लुई विटॉन बैग एंड द एप्पल एयरपॉड्स मैक्स और उसके रिव्यूज चाहिए। सो फ्रॉम एलवी माई फर्स्ट लुई विटॉन आई बॉट द एलवी ट्विस्ट, आई एम गोना पॉप अ पिक्चर ओवर हियर, दिस इज व्हाट द बैग लुक्स लाइक, इट्स अ नाइस हैंड बैग एंड आई वेंट फॉर दिस। मेरे पास दो ऑप्शंस और थे विच आई वॉन्टेड द बिग टोट बट पैरिस के एयरपोर्ट से मैंने ये खरीदा जस्ट बिफोर आई वॉज लिविंग पैरिस एंड द टोट बैग दे डिड नॉट हैव इन द बिगेस्ट साइज, मुझे वो मिड साइज नहीं चाहिए था बिकॉज मिड साइज में यू गेट द क्रॉस बॉडी स्ट्रैप, यू डोंट गेट द शोल्डर पे चढ़ने वाला एंड आई डोंट थिंक अ टोट मेक सेंस विद क्रॉस बॉडी बिकॉज बहुत प्रेशर आता है फिर यू नो ऑन द लैटरल साइड ऑफ योर शोल्डर, इट्स अ लॉट ऑफ प्रेशर। आई प्रिफर दिस पर्सनली फॉर अ टोट, सो आई वॉन्ट द बिगेस्ट साइज इन द टोट बैग एंड आई थिंक आई विल बाय इट फ्रॉम मुंबई ओनली व्हेन इट कम्स इन मुंबई इन द कलर आई एम लुकिंग फॉर। बट या आई बॉट द LV ट्विस्ट बिकॉज आई थिंक इट्स जस्ट सो क्लासी एंड व्हाइट बैग मुझे चाहिए ही था, मैं कितने सारे इवेंट्स पे जाती हूँ एंड व्हाइट इज अ न्यूट्रल, इट गोज विद एवरीथिंग, सो इट्स लाइक अ नो ब्रेनर टू कैरी एंड इट हैज गोल्ड एक्सेंट्स, तो गोल्ड इज अगेन यू नो आई ऑलवेज वेयर गोल्ड एक्सेसरीज, गोज विद एवरीथिंग, सो आई विल गेट अ लॉट ऑफ यूज आउट ऑफ इट। मुझे ऐसा बैग चाहिए था जो हर चीज के साथ चला जाए तो वो पैसा वसूल हो और मैं बार बार उसको पहन सकूं। इफ यू सी माई डियोर सैडल ऑल्सो मैंने उसको बहुत यूज किया एंड आई वॉन्ट टू कंटिन्यू टू यूज माई लग्जरी बैग्स ऑल्सो जस्ट एज मच ताकि उसका पैसा पूरी तरीके से मैं वसूल कर पाऊं। आई डोंट फील लाइक लग्जरी बैग्स आर ओनली टू कीप इन योर वार्डरोब एंड नॉट यूज देम, बट यूज देम ओनली लाइक फॉर गुड ओकेजंस ताकि आप रफ एंड टफ यूज नहीं कर रहे हो उसको और वो खराब ना हो जाए। सो आई एम हैप्पी विद दैट परचेज।
purchase. It fits a lot. It's a nice sturdy bag. Uska lamba strap bhi aata hai. Oh, within the bag, unhe alag se paisa nahi dena hota. Comes with two attachments. And I think after I came to Bombay aur maine uska Mumbai ka price dekha, GST certificate laga ki mujhe almost Paris ka hi bhav Mumbai mein bhi padta. So if you are interested in luxury shopping and you live in Bombay, then you should get Louis Vuitton from Mumbai only. It's easier. A lot of people are asking what is a GST certificate. I think this information you will get on the internet. I'm going to use a dark brown lipstick. So basically, जैसे आप इंटरनेशनल शॉपिंग के वीडियोस देखते होगे कि वैट रिफंड होता है एंड यू गेट दैट टैक्स फ्री व्हेन यू आर लीविंग द एयरपोर्ट, द सेम वे यू नो आप लोगों ने मुझे बहुत सारे ट्रैवल व्लॉग्स में देखा होगा मुझे टैक्स फ्री कराते हुए. सो यू गेट सम 10-12% ऑफ इंटरनेशनली व्हेन यू बाय एनीथिंग का शॉपिंग यू डू, यू गेट 10-12% ऑफ, बट टैक्स फ्री आपको वहां पर बिलिंग में ही बोलना चाहिए कि मुझे टैक्स फ्री चाहिए. दे विल टेक योर पासपोर्ट व्हाइल यू आर शॉपिंग एनी आइटम अब्रॉड एंड दे विल डू अ टैक्स फ्री फॉर यू एंड दे विल एड योर पासपोर्ट डिटेल्स एंड एवरीथिंग. देन व्हेन यू गो टू द एयरपोर्ट यू हैव टू शो दैट टैक्स फ्री बिल्स एंड योर आइटम्स एंड देन दे विल गिव यू द मनी इन योर क्रेडिट कार्ड. सो दैट्स हाउ टैक्स फ्री वर्क्स अब्रॉड. इन इंडिया इफ यू हैव अ जीएसटी सर्टिफिकेट, अगर आप खरीद रहे हो कुछ भी चीज, लाइक फॉर एग्जाम्पल नॉट जस्ट लुई विटन, लाइक हाउ टू एक्सप्लेन, लाइक अ कैमरा, इफ आई एम बाइंग अ कैमरा एंड आई गिव माई जीएसटी नंबर, दे विल गिव मी अ जीएसटी बिल. तो हर महीने जब मैं जीएसटी भरती हूँ उसमें से मैं माइनस, लाइक आई कैन गेट अ रिफंड ऑफ दैट जीएसटी अमाउंट. सो टेक्निकली वो जीएसटी एटलीस्ट मेरे को माइनस हो गया बिकॉज मैं जीएसटी भरती हूँ गवर्नमेंट को, तो उतना निकाल के. तो जैसा आता है जीएसटी वैसी जाता है एंड दैट मच यू गेट इन योर रिटर्न. यू अंडरस्टूड, इट्स लाइक आई ट्राई टू एक्सप्लेन इट थोड़ा सिंपली, बट जीएसटी का ऐसा लॉजिक है. तो एनीबडी हु हैज अ जीएसटी सर्टिफिकेट बेसिकली फाइल्स जीएसटी एवरी मंथ एंड यू कैन ओनली हैव इट इफ यू हैव अ रजिस्टर्ड बिजनेस और इफ योर टैक्स स्लैब इज अबव अ सर्टेन लिमिट. आई थिंक इट्स 20 lakh एनुअली और समथिंग लाइक दैट टू गेट अ जीएसटी सर्टिफिकेट. सो या इफ यू बाय फ्रॉम मुंबई ऑल्सो प्राइस इज सेम विद लुई विटन एंड इट्स अ नाइस बैग. आई एम वेरी हैप्पी विद द परचेज. एयरपॉड्स मैक्स के बारे में जो जो पूछ रहे हैं, द बिग हेडफोन्स फ्रॉम एप्पल, आई थिंक इट्स सुपर्ब. द नॉइस कैंसिलेशन इज अमेजिंग. हर एक चीज लिसनिंग एक्सपीरियंस वाइज बहुत अच्छी है. थोड़ा हैवी है, तो इफ यू हैव लाइक स्मॉलर ईयर्स एंड इफ यू डोंट लाइक दैट फीलिंग ऑफ दैट भारी ऑन योर ईयर्स, तो मत खरीदना. बिकॉज मुझे भी एक दो घंटे बाद ना इधर सब दुखने लगता है एंड देन आई रिमूव इट. बट फॉर एयरपोर्ट्स एंड इफ यू ट्रैवल अ लॉट यू विल लव इट बिकॉज द नॉइस कैंसिलेशन. भाई मेरे बाजू में रोता हुआ बच्चा था और मेरे को सुनाई भी नहीं दिया. इट्स सो गुड द नॉइस कैंसिलेशन, बट द स्पीकर इज नॉट गुड. सो इफ यू आर स्पीकिंग, लाइक अगर ये है और मैं फोन पे बात कर रही हूँ, सामने वाले को क्लियरली नहीं सुनाई देता है, विच इज आई थिंक अ प्रॉब्लम विद एप्पल प्रोडक्ट्स इन जनरल. मेरे पास एयरपॉड्स भी थे, मार्शल्स के भी एयरपॉड्स थे. नॉट ऑल कंपनीज मेक गुड स्पीकर्स, दे जस्ट मेक गुड लिसनिंग डिवाइस, नॉट अ गुड स्पीकिंग डिवाइस. सो दैट आई थिंक इज स्टिल अ प्रॉब्लम विद द एप्पल एयरपॉड्स मैक्स. रेस्ट आई थिंक इट्स अ गुड, लाइक आई एम हैप्पी विद द परचेज. एंड आई गॉट अ ग्रीन कलर जस्ट बिकॉज आई वॉन्टेड अ सेज ग्रीन. आई थिंक ग्रीन एंड पिंक आर माई कलर्स ऑफ द ईयर. It's my happy colors. Apart from yellow also. I'm a colorful person. मुझे color ही चाहिए था. Somebody asked me why you got green headphones. मेरी मर्जी, मेरे को खरीदना है. What is my iPhone storage? Just because you want to know what is sufficient for a content creator. So I have a 1 TB phone. क्योंकि मैं vlog भी फोन से करती हूँ और मैं बहुत rarely अपना फोन खाली करती हूँ और वो भी कम पड़ता है मुझे, मैं इतना ज्यादा vlog करती हूँ. But if you are just starting out and you are making short form content, मैं long format बनाती हूँ इसलिए मुझे इतना storage लगता है. If you are making short format content, I think it's 256 also should be enough for you. Or 512. A lot of creators have 512. मैं मतलब बहुत few creators keep 1 TB का phone. And then you can buy drive space and get a good hard drive or a good SSD to back up your storage. Somebody's asked, how come you were such a nerd and then now you're so cool and happening? Hello, I was always cool and happening, okay? What do you mean nerd? Just because I just studied doesn't mean I was not cool and happening. Okay, I love how my base is looking. I love how my eyes are looking. Just gonna smoke out my lower lash. Thoda aur with some brown eyeshadow. Oof, I love how the eyes have turned out. So sultry, soft, smoky. This is like my vibe. So sexy. Look at that. यही करना था. I love जब मैं जो plan कर रही हूँ makeup में वैसे ही दिखता है. Sometimes you have a look in your eye head and it doesn't look like that on camera. I'm an introvert, but I would love to be like you. Any advice? See, I've been an extrovert since childhood, so I can't really give an advice for an introvert because I don't have the same personality as you. But I think go more to public events, but go with somebody you are comfortable with. You know what I mean? Like अभी मैं भी बहुत events attend करती हूँ and रियलाइज कि मैं जितनी भी एक्सट्रोवर्ट हूँ मुझे ज्यादा लोगों के साथ मिलना जुलना पसंद नहीं है. लाइक आई अंडरस्टूड दैट. लाइक आई एम एन एक्सट्रोवर्ट विद माई पीपल एंड आई विल कीप चैटिंग एंड आई विल चैट विद यू इफ यू आर न्यू. आई कैन मीट अ पर्सन ऑन अ रोड एंड स्टार्ट टॉकिंग टू देम, बट आई डोंट लव मीटिंग अ लॉट ऑफ न्यू पीपल. सो इफ यू हैव अ प्रॉब्लम विद टॉकिंग टू न्यू पीपल, गो टू पब्लिक ओकेजन्स विद पीपल यू ट्रस्ट. ओनली कीप टॉकिंग टू द पर्सन यू आर कंफर्टेबल विद एंड धीरे धीरे एक फ्रेंड बनाओ. थोड़ा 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 गो आउट इन योर शेल, गो मोर इन पब्लिक, पुट एन
effort. You'll have to put an effort to become public. Like, even if I go to an event, it will never look like I'm not enjoying myself. Even though internally I'm not enjoying myself, but it will never look like that. And that's the real art. So you have to carry yourself off in a way that you're here and you belong here. And that honestly is a confidence game. Like, everybody's faking it, okay? Everybody wants to go back home and sit in their pajamas and eat popcorn and watch Netflix. But they're all here. So everybody's carrying themselves off and is confident about their place and wants to belong there and wants to feel belonged. So that's the idea. In your head, you should remember ki sabhi log yahan pe ek effort kar rahe hain yahan pe aane ka, logon se milne julne ka. Kisi ko bhi yahan pe aane ka koi shauk nahi hai. Sab log milne julne, network banane, products try karne ya ek dusre se milne aaye hain itna dur se. You are also making an effort and you want to be here. So you should keep that in mind. And that way you will feel like, I'm talking about beauty events, of course, but I'm talking to you about, say, a birthday party or a wedding or anything. If you're making excuses to get out of places, stop making them. And that, I think, will help you get out of your shell. It's just one of the tips, but I think you'll get more tips online with public speaking people. I'm not an expert in the matter. How to bring my manifestation to reality? I want to be self-made like you. You are the greatest idol for me and I love you. That's such a sweet thing to say to me. Thank you so much. And honestly, manifestation is such a mind game and prayer game. I think two things that work for manifestation is that you keep praying to whatever power you believe in. Aapke sath acha ho raha ho ya bura ho raha ho. I feel like jabhi bhi aapke sath bura ho raha hai, tabhi everybody wants to join their hands and pray to God. But when things are happening well for you, nobody really remembers God. And that's not how it's done. You should remember him every single day. And I wake up and I say a prayer and I go to sleep and I say a prayer. I'm grateful. You know, I ask for peace of mind also. Sometimes just something as simple as that also you can pray for and go to sleep and just be grateful for what you have. So God and the connection you have with universe really helps with manifestation. And the other thing would be to keep having a goal in mind and constantly working towards it. If you are like a headless chicken, then you will constantly feel like mere sath kuch bhi acha nahi ho raha hai, mera koi bhi goal meet nahi ho raha hai. Ab chote chote goals rakho and try to keep working towards it, and slowly and steadily you'll see those small goals making your bigger dreams come true. I've never had these big dreams jo aaj mere paas hai alhamdulillah se, ye sab maine kabhi manga bhi nahi tha. I never wanted a big fat house or a big team or a big company or you know, jo bhi aaj mere paas hai wo mere chote chote goals se aaya hai. Chote goals rakh rahi hu, like abhi mujhe mera goal is to make beauty videos and short format content. Shayad main dalungi, shayad mujhe aur kaam milega, shayad mere aur followers aayenge, shayad uska zyada result bada hoga. Maybe the bigger picture is much bigger and God has planned something much bigger for me, but I will look at the smaller goal of just making beauty videos. So have smaller goals, keep praying, keep a clean heart, have good karma. I think all of this, like manifestation, is just a mind game of a lot of things that you do for yourself, of having a clean aura around you. Your personality should be so positive and radiant that anybody who comes with you, they feel happy to be around you and they feel motivated to work. Like if I, for example, come into my office in pajamas, meri team jo mere ghar pe aati hai, they'll not feel motivated to work, right? The aura I give out as a boss also should be very calming and encouraging ki main bhi hustle kar rahi hu, tum bhi karo, we can together make so many things happen. So that mindset should be there in you. You should believe in yourself and everything else will be magic. I am gonna lastly take my Rene Midnight Coal Pencil and add a chotu sa bindi. Bindi ka na mujhe placement hamesha off rakhta hai. Naak ke upar, eyebrow se thod upar. Okay, I'm gonna dot it. The perfect bindi with my Rene Coal Pencil. Aur ye smudge proof hai, toh meri bindi bhi kahin hilegi nahi. Look how perfectly I drew it. I love how my makeup has turned out. Maine aise hi imagine kiya tha. I'm gonna open out my hair. Wow. I look like some purane zamane ki Bollywood heroine. We are gonna make it even more fancy and add oxidized stuff. Alright guys, I'm gonna add these very pretty bangles. All your questions were so interesting and I hope you all enjoyed this video and this simple sa look. Look how pretty. I love it. I love the whole look. Okay, I'm gonna do these very big fat jhumkas. A person has asked me, how do I deal with my height? I don't think my height is a problem till I film Get Ready With Me videos. Mujhe realize hua hai ki main frame mein fit hi nahi hoti hu. Like I look at other creators and I'm like, wow yaar, ye log head to toe ek hi frame mein kaise dikha dete hai? And then I'm like, height matters sara. Agar main tripod natural window ke paas rakhu aur main deewar tak bhi chali jaun na, to bhi aap mera upar se niche ek shot mein nahi dikh paoge. Itna dikkat hota hai na mujhe Get Ready With
इतनी वीडियोस, मेरे को लगे हिस्सों में दिखाना पड़ता है, एंड देन इवेंट्स में व्हेन आई गेट लाइक अ वाइड एरिया टू प्ले देन आई कैन, बट वहां पे लाइटिंग इतनी खराब होती है कि पूरा दिखता नहीं है। एनीवे दैट्स द ओनली प्रॉब्लम आई फेस विद माय हेड, अदरवाइज इट्स फाइन। आई लव हाउ आई लुक, एग्जैक्टली व्हाट आई हैड इन माइंड फॉर माय आसाकुरा ट्रेंड। दिस इज द लुक, आई होप यू ऑल एंजॉयड। आई थिंक इट्स सो परफेक्ट फॉर एनी, लिटरली एनी ओकेजन। इफ यू आर वेयरिंग एन इंडियन आउटफिट एंड यू डू दिस मेकअप, सभी चीजों के साथ जाएगा। प्लस आई हैव यूज्ड एवरीथिंग अफोर्डेबल, सो सारी चीजें आपके लिए लिंक्ड होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डोंट फॉरगेट टू चेक इट आउट। I hope you all enjoyed this video. If you did, don't forget a big thumbs up. For this video, Sasquatch Horror goes to Priya Senior. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be a part of next video Sasquatch Horror, you know what to do. Subscribe button, bell icon right next to it, and also leave a comment down below saying hashtag Sarah Squad. And show support for my next video, Sarah Squad Horror. I'll see you guys very soon in another video. Bye guys, love you. Mwah.